ओम नमस्ते जी। आज ओम आनंदम योग एवं प्राकृतिक चिकित्सा केंद्र पर हम जल नेति का अभ्यास कर रहे हैं। जल नेति पंच षटकर्म की एक क्रिया है जिसमें हम अपने साइनस संबंधी दिक्कत को या जिसे कफ ज़्यादा रहता है, आँखों में जलन रहती है या आँखों की दृष्टि कम हो चुकी है, कानों में कोई आवाज़ आती है, कानों संबंधी दिक्कत है, अगर आपको काफ़ी लंबे समय से सिर में दर्द की परेशानी है, माइग्रेन है, डिप्रेशन है या आपको अस्थमा की भी दिक्कत है, तो वो भी आपकी जल नेति से ठीक हो सकती है। जल नेति का अभ्यास करेंगे। सबसे पहले हम क्या करेंगे कि पहले अपने स्वर को देखेंगे। आपके 2 स्वर होते हैं, सूर्य स्वर, चंद्र स्वर। तो पहले अपने हाथ से अपने स्वर को देखिए कि आपका कौन-सा स्वर चल रहा है। जो स्वर आपका चलता है वहाँ पर पोर्ट लगाइए और अपने चेहरे को हल्का सा टेढ़ा करके आपका मुंह खुला रहेगा, आँखों को बंद रखिए ताकि जो फर्स्ट टाइम जल नेति का अभ्यास करते हैं उनके सिर में दर्द ना हो। धीरे-धीरे पानी आपके दूसरे नाक से बाहर निकलता है। जब आप दूसरे नाक से पानी निकलना स्टार्ट हो जाता है तो वहाँ से आप अपना फ्लो बना के रखिए। धीरे-धीरे अपनी केतली को ऊपर की तरफ उठाते रहें और नाक से पानी को बाहर निकालते रहें, इस तरह से। आप एक नाक से जल अपने नाक के अंदर डालेंगे और दूसरी नाक से पानी बाहर निकलेगा, जिससे जो आपकी नासिका में जो डस्ट जमा है, जो म्यूकस जमा है, वो धीरे-धीरे साफ़ होना स्टार्ट हो जाता है और आपकी नाक खुलती है। जिनको सुबह उठते ही छींकें आती हैं या जिनकी बार-बार नाक बंद हो जाती है, सोते समय नाक बंद हो जाती है, वो ये अभ्यास ज़रूर कर सकते हैं। ये अभ्यास करने से आप अपनी लंबी नज़ले की समस्या को भी दूर कर सकते हैं। जिनको काफ़ी समय से नज़ला है, तो वो इस प्रक्रिया के द्वारा ठीक किया जा सकता है। ओम नमस्ते जी।